शुरू अल्लाह के नाम से जो मड़ा मेहरबान नहायत रहम और करम करने वाला है अल्लाह सुबहाना वाली ने हर इंसान को इतना शूर दिया है कि वो अच्छा और बुरा समझता है साफ़ और गंदा समझता है ताज़ा और पुराना भी समझता है वो पढ़ा लिखा हो या ना हो गांव का रहने वाला हो या यूनिवर्सिटी का पढ़ने वाला हो आप तस्वुर करें कि कोई भी चीज़ ख़रीदने का तस्वुर करें कि क्या ख़रीदना है आपको भले आपने कपड़े ख़रीदने हो, सब्ज़ी खरीदनी हो फल फ्रूट ख़रीदना हो जूते ख़रीदने हो, घर का सामान खरीदना हो ख़रीदने में किस चीज़ को तरजीह देंगे आप जबकि ख़रीदने के लिए आप अपने पैसे खर्च कर रहे हैं रकम खर्च कर रहे हैं हमेशा एक नंबर की चीज़ तलाश करने की कोशिश करते हैं अच्छी चीज़ तलाश करने की कोशिश करते हैं और इस ज़िंदगी में कभी भी ऐसा नहीं हुआ होगा कि आप जिस जगह कोई भी चीज़ लेने के लिए खड़े हैं वहाँ पर आप तो बेहतरीन चीज़ ख़रीद रहे हैं और आपके बराबर में जो खड़ा हुआ है वो उसी कीमत में उसी चीज़ घटिया चीज़ को खरीद रहा है मुमकिन नहीं है ऐसा होता नहीं है कहीं फल खरीद रहे हैं आप आप देखिए कहीं भी जाए आप फल की कोई भी कीमत हो सस्ता हो या महंगा हो हर खरीदने वाले की कोशिश होती है छांट छांट कर अच्छा फ्रूट खरीदता है वो और आजकल तो हर दुकान पर फ्रूट की कीमत लिखी हुई होती है अब भी जाएंगे तो आपको लिखी हुई मिलेगी मगर आप साथ में देख रहे हैं आप कि एक भाई खड़ा हुआ है और वो उसी प्राइस में उसी कीमत में वो चीज़ खरीद रहा है जो सड़ी हुई है कैसे मुमकिन है आप सोच सकते हो कि ऐसा हो सकता है हर इंसान कहेगा जिसे भी जरा सा शूर है कि नहीं ऐसा मुमकिन नहीं है जब अच्छी चीज़ मौजूद है तो खराब घटिया फटी हुई पुरानी पैसे देकर कोई क्यों खरीदेगा इंसानी अकल कहती है कि मुमकिन नहीं है ऐसा अब जरा देखिए कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त क्या कहता है इंसानों के लिए अल्लाह इज़्ज़त जिसने इंसान को बनाया बनाया है जिसने हर चीज़ उसके शऊर में रख दी है सच झूठ पाक नापाक अच्छा बुरा सब रख दिया है उसे ना अब कुरान क्या कहता है ज़रा एक मिनट गौर से करें जरा राइट कुरान में बाद लोगों के लिए अल्लाह रब्बालजत ने फरमाया हब्बुल अमान अलहुदा ये वो लोग हैं जो अंधेपन को पसंद करते हैं फस्त हब्बुल ये है और बे वही है जो हुब के लिए इस्तेमाल होता है उन्होंने अंधे पन को पसंद किया फस्त हुदा हालांकि हिदायत की रोशनी भी मौजूद थी वहाँ रास्ता साफ मौजूद था मगर इन्हें वो अच्छा नहीं लगा इन्हें अच्छा नहीं लगा वो इन्होंने अंधा रहने को पसंद किया इन्होंने अंधेरे में रहने को पसंद किया ये इनकी पसंद थी हालांकि रोशनी भी मौजूद थी इन्होंने नहीं ली दूसरी जगह अल्लाह सुबह ने फरमायाब तबिलार अल्लाह सुबहाना फरमाया कि ये गए दुनिया में देखा मार्केट में देखा जो कारोबारी करना चाह रहे थे वोलाकल नशतरबुद्दाला था बेलोदा मार्केट में हिदायत भी मौजूद थी इस दुनिया में हिदायत भी मौजूद थी अगर लेना चाहते खरीदना चाहते उसे खरीद सकते थे मगर इन्होंने हिदायत नहीं खरीदी वायकल नशतर अबुद था इन्होंने जलालत को पसंद किया इन्होंने गुमराही को पसंद किया इन्होंने अंधेरे में रहना पसंद किया इन्होंने अल्लाह के गुस्से को पसंद किया बिल हुदा हालांकि वहाँ पर हिदायत भी मौजूद थी वहाँ पर अल्लाह की रज़ा भी मौजूद थी वहाँ पर कामयाबी भी मौजूद थी मगर इन्होंने नहीं खरीदी ऐसा नहीं है कि अंधे नहीं थे ये ऐसा नहीं है कि इन्हें पसा नहीं था ऐसा नहीं है कि इन्हें रास्ते के नुकसान और फायदे का पता नहीं था इन्हें पता था मगर इन्हें अच्छा नहीं लगता था इन्हें खुशबू की फूल पसंद नहीं थी इन्हें फूल की खुशबू पसंद नहीं थी इन्हें मुताफ़न गंदगी पसंद थी तो खुशबू को छोड़कर कर इन्होंने वो गंदगी दिया नश्तरबला तबिलुदा वलम और उसी जगह मगफरत भी मौजूद थी और अल्लाह का अजाब भी मौजूद था इन्होंने मकफरत पसंद नहीं करी और अल्लाह का अजाब पसंद किया चूज़ किया इन्होंने जिस तरह आप अच्छे अच्छे आम सेब अनार आडू पसंद करते हैं रेडी वाला मना करता रह जाता है मगर बेस्ट क्वालिटी खरीदते हैं आप इनके पास चॉइस थी है मगर इन्होंने नहीं किया वल अजाब अबिल मकफरा इन्होंने अजाब को पसंद किया जानकर बूझ कर मालूम होते हुए भी कि जान देनी है खुदा के सामने हाजिर होना है मगर उसकी मगफरत इन्हें अच्छी नहीं लगी उस अजाब को इन्होंने पसंद किया अल्लाह अकबर फिर अल्लाह सुबहाना व क्या बात कही है फमा ए मेरे बंदो आफरीन है तुम्हारे कलेजे पर कि तुमने मेरे अरदाब को खरीदा है ना अल्लाह अकबर कि मेरे बंदे तुझे जो मैंने शूर दिया था तुझे पता नहीं था कि मैं कौन हूँ खाली का कायनात हूँ मैंने अपनी मकफरत का भी तुझसे वादा किया है और तुझे अजाब शदीद का भी बताया है दोनों तेरे सामने थे तूने जान बूझ कर ये पसंद किया फमा असबरह नार तेरे कलेजे को तेरी इस छाती को जो तू तान कर मेरे सामने खड़ा हुआ है और मेरा अजाब नार तूने पसंद किया है मैं तुझे तेरे कलेजे को शहबाश देता हूँ कि तू समझता है कि तू इतना दिलेर है खुदा से बागी होकर तूने उसके अजाब को दावत दिया फिर सुन लो दोबारा मेरे भाईयों कल नश्तरबुल दलाल तबिल खुदा ये वो लोग हैं जिन्होंने कारोबार किया खरीदने के लिए गए दिमाग था आंखें थी अकल थी शूर था मगर इन्होंने हिदायत को ठुकरा दिया कि हमें पसंद नहीं है हमें यह दलालत की गंदगी पसंद है जानबूझ इन्होंने इख्तियार की इन्हें मालूम था कि अगर अच्छाई की तरफ जाएंगे रब के रास्ते की तरफ जाएंगे तो वहाँ पर अल्लाह की रहमत होगी अल्लाह का वादा होगा वहाँ पर उन्होंने पसंद नहीं किया उन्होंने गुमराही को पसंद किया वलॉबिल और मरफरज इन्होंने नहीं चाही ये बहुत पीलथन थे बहुत ब्रेव थे बहुत बहादुर थे दुनिया में समझते थे तो इन्होंने अल्लाह के अजाब को दावत दी अल्लाह का अजाब ख़रीद लिया फमाँसबर हमार अल्लाह सुबहाना व त ने कहा कि आफरीन है तुम पर कि तुम मेरे अजाब नार के सामने खड़े हो जाओगे ना तुम मैं तुम तैयार हो गए हो कि मेरे अजब नार का अजाब नार का तुम फेस करोगे अपने छाती पर सहोगे मुमकिन नहीं होगा आज तुम समझ रहे हो उस दिन वहाँ खड़े होगे उस दिन बर्दाश्त नहीं कर सकोगे मेरा रब हम सब को तोफ़ी दे कि जब भलाई और बुराई हमारे सामने आए तो बुराई को रद्द कर दें हम और भलाई पसंद करें और जहाँ अल्लाह का गुस्सा और उसकी रहमत सामने हो उसकी मगफरत सामने हो मेरे रब से दुआ है कि उसके अजाब से डर कर उसकी पनाह मांग कर उसकी हिदायत का रास्ता अख्तियार करें अल्लाह हम सबको वो बसीरत दे बसीरत है में मौजूद है मगर हम इस्तेमाल नहीं करते इसे इस्तेमाल करने का और ना करने का दोनों की जिम्मेदारी मेरे और आपके पास है मेरे रब के सामने कोई उज़र नहीं होगा कि मुझे मालूम नहीं था मुझे सब मालूम है अल्लाह उस दिन खोल कर बता देगा कि देख तुझे मालूम है कि नहीं है उस वक़्त फ़ायदा नहीं होगा मेरे अजीज़ों ये दुनिया की चंद लम्हों की जो ज़िंदगी है चंद सालों की हमें सोचना है इसमें कि हम अल्लाह की रहमत को दावत देते हैं उस रास्ते पर चलते हैं कि उसकी रहमतों का रास्ता है और या उस रास्ते को इख्तियार करते हैं खुदा न खासा अल्लाह आप और हम सबको उन लोगों में शामिल ना करें जो उस रास्ते पर चल कर अल्लाह के अजाब को दा अल्लाह के अजाब को दावत दें हम सबको मेरे रब से दुआ है कि उस रास्ते पर जो सीधा रास्ता है उसकी फलाह का उसके इनाम का उसकी रजा का उस पर चलने के तोफ़ी अता फ़रमाए व अनिल व रब्बिल आलमीन